हेलो एवरीवन। तो आज हम लोग बनाएंगे होममेड घी, जो कि ज़्यादा टेस्टी होता है और ज़्यादा हेल्दी होता है। इसमें कोई मिलावट नहीं होती, इसलिए होममेड। क्या करो ना, सबसे पहले ना मलाई जोड़ लो यार, 10-15 दिन मलाई जोड़ लो। दूध गर्म करके मलाई निकाल लो उसकी सारी, और उसे जमा दो। जमाने के बाद क्या करो ना, जब मलाई जम जाए उसको फटाफट से फेंटो रई की हेल्प से। 20 मिनट बाद आपका जो मक्खन है वो आ जाएगा। फिर क्या करो ना, इसको थोड़ा गैस पे डालो और थोड़ा पकाओ। पकाओ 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 और 20 मिनट पकाओगे तो घी बन जाएगा आपका। फिर क्या, एकदम टेस्टी सा घी एंजॉय करो, रोटी सब्जी जिसके साथ करना है। मिलता है अगली वीडियो में, बाय।